गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ खुदा ताला के फजल करम से आप खुश खुरम होंगे और मेरी खुदा ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश खुरम रहें। दोस्तों, आज हम डॉक्टर रेक्वेज के आर नंबर 97 के मुतल्लिक जानेंगे कि आर नंबर 97 मेडिसिन कम्बिनेशन किस मर्ज़ के लिए इंतहाई मौजूद तरीन है और इसका तरीका इस्तेमाल जानेंगे और ये भी जानेंगे कौन कौन सी अलामत के लिए ये मौजूद तरीन मेडिसिन है। आर नंबर 97 हिस्टामिनियम कंपोजिटम नेज़ल ड्रॉप्स होते हैं। इस मेडिसिन के मुतल्लिक जानने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग हमारे इस चैनल पर नए आए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वॉच करें, फॉलो करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि हमारी इस वीडियो से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें और साथ लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप हमारे फैमिली डॉक्टर ऑनलाइन चैनल के पार्टनर बन जाएं और इससे ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। आर नंबर 97 हिस्टामिनियम कंपोजिटम नेज़ल ड्रॉप्स ये नाक में स्प्रे करने के लिए मेडिसिन होती है, पॉलीपाई में भी इस्तेमाल होती है और नज़ला ज़ुकाम छींकें इनमें भी इस्तेमाल होती है। ये स्प्रे नाक के इन अलामात को साफ़ करती है जो शदीद ज़िक्युल हिस्सी यानी एलर्जी की वजह से पैदा होती हैं। मखसूस अलामत में नाक की अंदरूनी रतूबत, झिल्लियों की सोजिश शामिल है। शदीद ज़िक्युल हिस्सी या एलर्जी के रद्द-ए-अमल के तौर पर होने वाली मखसूस अलामत ये होती हैं कि नाक में रतूबत जमा होकर रुकावट पैदा करती है। ये रतूबत पानी की तरह पतली, तेज़ाबी और मिकदार में बहुत ज़्यादा हो सकती है। मज़ीद बरां बार बार छींकें आती हैं। अक्सर एलर्जी की वजह से पैदा होने वाली इन तमाम अलामात के साथ हलक में एक तकलीफ़ दे सलसलाहट सी होती है जो अक्सर बेशतर तशनजी खांसी में तब्दील हो जाती है। ऐसी सूरत हाल में आलाते तनफ़ुस की रतूबती झिल्लियाँ अक्सर बेशतर मुतासर हो सकती हैं। फेफड़ों में अजीब तरह का सिकुड़ने का एहसास सांस लेने में मुश्किल पैदा कर सकता है जिससे अजीब किस्म की दमा जैसी सूरत हाल पैदा हो जाती है। ऐसी तमाम अलामात में आर नंबर 97 बहुत ही मुफीद तरीन मेडिसिन है। इस मेडिसिन को दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम नाक में स्प्रे करना है। लगातार कोई 2 से 3 हफ्ते इस्तेमाल करें। अगर पॉलीपाई हो तो इसको ज़्यादा अरसे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है जब तक कि आपकी बीमारी मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं होती। अगर किसी बीमारी के मतलब कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए या मेडिसिन के मतलब आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। गॉड ब्लेस टू ऑल।